क्यों तोड़ दोगे भाई? खुलता ही नहीं मेरे से। क्या चाहिए, काम बोलो भाई। अरे भाई बहुत गर्मी हो रही, कुछ पंखा दिखाओ ना अच्छे से। पंखा दिखाओ, ये लो ना तुम्हारे साइज का पंखा अरे ये ले। वाला नहीं भाई, क्यों? नहीं वैसा नहीं चाहिए मुझे। ये बड़ा ले लो। ये अच्छा वाला भी नहीं भाई, मैं क्या बच्चा हूँ क्या? फिर इतना कैसा समझ दूं? नहीं रहे हो मुझे। फिर कैसा दूं? मुझे बड़ा वाला पंखा चाहिए। बड़ा वाला चाहिए, ये चलेगा क्या डबल वो फैन भी के नहीं, साथ वो में? डबल वाला भी नहीं चाहिए। क्या चाहिए? अरे भाई ये पंखा कितने का है? ये ला, हाँ ये पंखा तुम्हारे को 500 रुपए में आएगा। अच्छा दे दो एक। ये दे दूं? हाँ दे दो। ओके, ये लो आपका पंखा। और चेक कौन करेगा? चेक करके दो। चेक कराऊं? हाँ ओ। हाँ ये मैनुअल है, ये इसका केबल है चंट है और ये इसका बेल्ट है, ठीक है? देखो ऐसा पानी डालने का इसमें। अच्छा, मतलब कूलर जैसा है क्या? हाँ, ये ऐसा ऊपर ढक्कन लगा दो, ठीक है? और आगे भाई बेल्ट कैसा लगाते? बेल्ट यहाँ से ऐसा लगेगा। मतलब आप ये कहीं भी लेके जा सकते हैं। हाँ